के दोनों हाथों को नबी की आमद के लिए उठाइए, उठाए दोनों हाथ और मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह। कयामत के दिन इंसान की जिस्म का हर पुर्जा इंसान के खिलाफ गवाही देगा। अगर आप यहाँ मोहब्बत रसूल के लिए अपने हाथ को उठाएंगे, कयामत के दिन ये हाथ गवाह रहेंगे, कहेंगे मौला मुड़िया के अंदर एक जलसा हुआ जिसके अंदर लोगों ने तेरी मोहब्बत के लिए तेरे हाथ में तूने जो हाथ अता किए, दोनों हाथों को उठाकर कहा सुभान अल्लाह। अब नबी की मोहब्बत में हाथ उठा के बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, बोले या रसूल अल्लाह। मैं तजमीह में कलाम आला हजरत पढ़ता हूँ, मुलाहिजा करें। वाह वाह बकते शहर चमका सितारा नूर का। लो भाई थोड़ी सी साउंड में आवाज दे दे, मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। वाह वाह बकते शहर चमका सितारा नूर का, वाह वाह बकते शहर चमका सितारा नूर का। चारों सुकोनैन में फैला उजाला नूर का, चारों सुकोनैन में फैला उजाला नूर का। कि मरहबा क्या खूब है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। मरहबा क्या खूब है, मरहबा क्या खूब है दिल कश नजारा नूर का। सुबह तैबा में हुई क्या बात है, बहुत अच्छा। नूर का। सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत। बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया, सरजमीने मुनिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत। है तारा नूर का। सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। और है रईस बात के लब पर हवाला नूर का, है रईस बात के लब पर हवाला नूर का। कौन है जिसने नहीं पाया है सदका नूर का, कौन है जिसने नहीं पाया है सदका नूर का। देख रहे हैं पीछे काफी लोग खड़े हुए, अगर आप हजरात थोड़ा आ जाएंगे तो उनको भी बैठने की जगह मिल जाएगी, क्योंकि कुछ ही 5 या थोड़ी देर के बाद मेरे नूर पर शहंशाह तरन्नुम भाई मोहम्मद अली फैज़ी साहब के बिला मेरे नूर पर तशरीफ लाने वाले। अरकान कमेटी थोड़ा आप हजरात भी यहाँ से मना करके एक इंसान जाके उधर को उनको बिठाने की कोशिश करे। एक मर्तबा मोहब्बत से सब मत जाइए, एक मर्तबा मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। है रईस बात के लब पर हवाला नूर का। कौन है जिसने नहीं पाया है सदका नूर का, कौन है जिसने नहीं पाया है सदका नूर का। इसलिए तो कह रहा है, इसलिए तो कह रहा है आज मंगता नूर का। मैं गदा तू बादशाह भर दे पियाला नूर का। नूर दिन दो, नूर दिन दो, नूर दिन दो नात रात दा सदका। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, रसूल अल्लाह। आला हजरत जिंदाबाद, मसलके आला हजरत। जिंदाबाद। ख्वाजा का हिंदुस्तान, ख्वाजा का हिंदुस्तान।
नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरे से वक्त के लब पर हवाला नूर का। और इस तजवीज़ का आखिरी शेर पढ़ता हूँ, मुलाहिज़ा करें, मोहब्बत से बोले या रसूल अल्लाह। हज़रत हसनैन ने पाया है दर्जा नूर का। हज़रत हसनैन ने पाया है दर्जा नूर का। हज़रत हसनैन ने पाया है दर्जा नूर का। है सजा अकबर के सर क्या खूब सेहरा नूर का। अल्लाह अल्लाह किस कदर अल्लाह अल्लाह किस कदर फैज़ान बरसा नूर का। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ऐने, तू है ऐने, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। तू है ऐने, तू है ऐने, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। बोले या रसूल अल्लाह। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। ये फजल रब से हुक्मरानी है चलाते महद में। फजल रब से हुक्मरानी है चलाते महद में। किस तरह देखो कमर को है घुमाते महद में। किस तरह देखो कमर को है घुमाते महद में। अरे मौजज़ा शाहे उम्मा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मौजज़ा शाहे उम्मा दिखाते महद में। मौजज़ा शाहे उम्मा से दिखाते महद में। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में। क्या ही जलता, क्या ही जलता, क्या ही जलता था इशारों पर खिलौना नूर का। क्या ही जलता, क्या ही जलता, क्या ही जलता था इशारों पे खिलौना नूर का। जो हज़रात उधर हैं वो अपना काम कर रहे हैं। इस टाइम मुझसे ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं। समझ रहे ना? कहेंगे कैसे, क्यों? मैं नबी की नात पढ़ रहा हूँ, बोले सुभान अल्लाह। जब तक मैं नात पढ़ रहा हूँ तब तक मुझसे ज्यादा खूबसूरत कोई नहीं है। क्यों? इसलिए कि मेरे लबों पर सरकार का नाम है, बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरे लबों पर सरकार का नाम है। आप मुझसे भी ज्यादा खूबसूरत हो सकते हैं अगर आप अपनी ज़बानों पर नाम लिखा लें। मैं एक नबी की सुन्नत अदा कर रहा हूँ, मैं एक सहाबा की सुन्नत अदा कर रहा हूँ, और आप एक नबी की सुन्नत अदा कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अफजल है। अल्लाह। आप उससे अफजल अगर अपने मकाम को पहचान लेते हैं। हाथों को फिजा में ला रहा है, बोले या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।